اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه حمد و ثنا الله جل جلاله واسطے درود و سلام امام الانبیاء حبیب خدا فخر انسانیت محسن اعداء یعنی دشمنوں کے بھی محسن پتھر مارنے والوں کو دعائیں دینے والے میرے اور جناب دے پیر و مرشد رہبر و رہنما امام اعظم پیغمبر اعظم پوری کائنات دے قائد اعظم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم واسطے میرے پیارے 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 دوستو بھائیو بزرگو معززین کرام اور میری قابل صد احترام ماؤ معززات بہنوں عزیز طلبہ کرام و معززات طالبات اللہ دی بارگاہ اندر دعا ہے کہ مالک الملک اپنی ذات رحمت نال اے خطبہ جمعہ دے اندر جڑا تعلیم و تعلم دا سلسلہ ہے درس و تدریس دا بہت سارے اچھے لوگ علم سکھڑ واسطے آندے نے کئی سکولے بھی ہوندے نے گلا اپنی اپنی بولیاں بولن والے ہیں لیکن اکثر لوگ ساڈے جمعہ دے اندر کیوں جی اسی ہو جیاں باتاں نہیں کردے تے لوگ بھی اس طرح دے ساڈے کول نہیں آندے پھر بھی کوئی نہ کوئی اللہ دا نیک بندہ نکل ہی آندا ہے اپنی نیکیاں ضائع کرن والا اپنا جمعہ روڑن والا جمعہ دی وی ثواب ضائع حج وی ضائع نمازاں وی سب کوئی ضائع صرف ماڑا جا کرنا دا چسکا تے ماڑا جا زبان دا چسکا جا لے کے نا ایویں مار دینی بس اللہ اکبر جہالت دا ایک بہترین یعنی جہالت دیاں جڑیاں آخری حداں ہوندیاں نے وہ بھی جدو تجاوز کر جا پھر انج دیاں گلاں آندیاں صاحب علم بندہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرماندے نے میرے نامہ اعمال اندر بڑے بڑے گناہ لکھے ہون گے ایک گناہ سرے تو درج ہی نہیں ہوئے گا میرے نامہ اعمال چ کہندے نے وہ گناہ لکھے ہی نہیں ہونا مطلب کی کیتا ہی نہیں ہونا وہ گناہ کیتا ہی نہیں پوری زندگی وہ ایڈا وڈا گناہ ہے اور ایڈا سوکھا گناہ ہے شاید ہی کوئی بندہ ہزاراں لکھاں چو ایک بچ سکے ہو دے چو لکھاں کروڑاں چو ایک ادھا بچ سکتا ہے وہ گناہ غیبت اور چگلی والا اللہ جنہوں گناہ ہی نہیں سمجھ دیا سی حالانکہ پڑھنا دی ماند نیکیاں اللہ اکبر اللہ تے مڑا جا چسکا غیبت سن کے یا غیبت کر کے حسد حسد کسی دی عزت وارے ہی نہیں کسی دی عزت وارے ہی نہیں تے بس اپنی ساری نیکیاں ضائع کر لینیا اللہ اکبر اللہ مولوی ہوئے خطیب ہوئے ادیب ہوئے سامعین ہون امام ہوئے مقتدی ہوئے سارے واسطے قانون تے ایک کوئی ہے نا ایک کوئی قانون ہے مولوی وے نہ سمجھے کہ میں حسد کراں تے میری نیکیاں سلامت رہ جان گیاں مولوی اگر کہندا ہے خطیب کہ حسد بندے دیاں نیکیاں نو انج کھا جاندا ہے جویں سکیاں لکڑا نو اگ کھا جاندی کیوں جی تے مولوی دیاں بھی مولوی حسد کرے گا اودیاں نیکیاں بھی اوویں کھائے بلکہ اودے تے بہت ہی اگ تیز ہوئے گی بہت ہے جن نیکیاں زیادہ نے جڑیاں بیت اللہ دے اندر ویکھو اگر نیکیاں کہ نیکی کرن دا عبادت کرن دا اجر زیادہ ہے ایک دی لکھ بن دی ہے اتنا زیادہ اجر ہے تے اوتھے گناہ کرن دا بھی اتنا ہی زیادہ گناہ ہے ہاں جی میرے سونے ویر سارے لوگ توجہ کرن ہر بندے نے میں تہاڈی جگہ تے حساب نہیں دینا تسی میری جگہ تے نہیں دینا بات سمجھو اپنا اپنا حساب دینا اوتھے کوئی کسے دا وارو نہیں ہوئے گا ماں جمن والی جڑی دیری تیری تھان تے جان دے دیندی ہے مر جاندی ہے اتھے اللہ دی عدالت اندر ایڈا سخت دین ہوگا ایک نیکی منگے گا رو رو کے پیر پکڑے گا اتھے نو بیٹا منن تو انکار کر دے گی بیٹا ہی نہیں میرا تے پھر کی بنے گا ایتھے تے جو دل کہندا ہے ہر کوئی اپنی مرضی دا دین بنائی پھردا ہے ہر بندے نے اپنی مرضی دا دین بنایا ہے ہر بندے نے اپنی مرضی دا تبصرہ شروع کیتا ہویا ہے لیکن یاد رکھو اتھے گلاں نہیں بننیاں اتھے او گل چلے گی جڑی اللہ تے اللہ دے رسول دی مرضی دے مطابق ہوئے گی اپنی مرضی دیاں گلاں کیتیاں مجرم بن جائے گا اس واسطے توجہ فرما ذرا
अल्लाह अकबर अल्लाह। मैं अर्ज कर रहा सा जी सय्यदिना हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अलैहिस्सलाम 32 खुतबा यानी 32 खतीब हैं जी जनाब जुमे पढ़ान लग जान ते फिर भी ये जनाब एक एक जुमे दे अंदर बयान करन ते मुकन दा ना ना लवे। यानी एक मरतबा मैं अजम कीता सी कि 40 खुतबात अंदर सीरत यूसुफ बयान करांगा, सूरह यूसुफ दी तफसीर 40 खुतबात अंदर। 32 होए मैनू बाहर जाना पिया, अगों मजमून बदलते चले गए, मुसलसल एक जुमा नागे तो बगैर 32 जुमे तालिब इल्मी दे दौर अंदर। पहले तालीम तो फारग होके अजे अलामा इकबाल कानूनी मुहम्मदी मस्जिद में जुमा शुरू किया जिते 7 साल में मुसलसल जुमा पढ़ाया अल्लाह की मेहरबानी नाल, ते उत्थे 32 जुमे पढ़ाए, 8 जुमे मेरे रहिंदे सन। लेकिन मजाल है जे को बंदा दूसरी गल कर जाए इंज हमा तन गो इलम इंज सिख्या जाता है, इंज खतीब तैयार होंदे ने, इंज नहीं होंगे कि बस आवे दो तीन जमा उखता ओ जी ये की ये की ओ जी ये की ये की जी शेर शेर पढ़ दो शेर ही पढ़ी जाने। अच्छा जे कुरान पढ़ी जाओ शेर 5-7 जुमे लो शेर ही कोई नहीं पढ़ते, अवामी खतीब हो गए जी शेर ही कोई नहीं पढ़ते। लो पता नहीं कोई दुनिया किसे पासे खड़ोंदी है, सवाल ही पैदा नहीं होता किसे पासे खड़ो जो। ये तो अल्लाह ताला दे अल्लाह दे अल्लाह की जात से भी सारी दुनिया मुतमिन नहीं हो सकती। बंदा गैब तो नहीं ना जानता कि फलां ए चाहता है फलां ए चाहता है फलां ए चाहता है, क्यों गैब तो नहीं जानता बंदा। बंदे ने तो अपने नॉलेज और अपने इलम के मुताबिक बात करनी है, ठीक है ना। अगो जिस बंदे नू ना समझावे चुप करके अपनी नेकियां और जुमे ते हज्जां ते नमाजा रोजे जाया करन दी बजाय चुप करके रिश्क जावे बंदा, क्यों जी चुप करके सैड लै जावे जिथों उन्हूं सही लगे उत्थे बंदा चला जावे, क्यों जी उत्थे इलम हासिल कर ले। कन्ना फूसियां अपनियां गल्लां करन दा उहदा की फायदा, की निकलना इहदे विचों की है। तवज्जो फरमाना जरा, मैं अर्ज कर रहा सुनो जरा, अल्लाहु अकबर अल्लाह। इलम सीखने वाले लोग तुर गए अगो तो दुनिया, अंदाजा लगाओगे तुसी लभोगे साहबे मुतालिया साहबे इलम लोग तुहानू लभिया नहीं लभणगे, और तुसी इलम सीखना ही नहीं चाहता कोई बंदा तो उन्हूं इलम लभेगा कितों, ना उन्हां दीआं औलादां चों लभे ते ना नस्लां चों लभे, ठीक है ना। हाँ इस वास्ते अपनी अपनी भी इसलाह करया करो, सारी दुनिया की इसलाह करन दा ठिकाना लैओ है जी, अपनी इसलाह भी करनी चाहिए। मेरे प्यारे भाई तवज्जो फरमाना जरा, अल्लाह अकबर। सय्यदिना यूसुफ अलैहिस्सलाम अलैहिस्सलाम अपने भाई दे दरबार अंदर पहली मरतबा पहुंचे, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन्होंने पहचान लिया। فَعَرَفَهُمْ وَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ فرمایا حضرت یوسف علیہ السلام دے بھائی حضرت یوسف نو پہچان نہ سکے، برکت تیاریاں ہو رہی نے سامان تیار کرنے دیاں، جہازہم بجہازہم قال اتونی بأخ لکم من ابیکم، فرمایا سامان تیار کرنا شروع کیتا، غلے دے اونٹ لد چھڈے، اور فرمایا ہیں جی انہاں نو جناب मेरे भाई जड़ा मेरे बाप विचो मेरा भाई है, मिन अभी कुम। हजरत यूसुफ अलैह सलाम फरमा देने इन्हों का समान तैयार किया, कहते ने हुण तुसी काल तूनी भी अखिला कुम मिन अभी कुम, जिहड़ा तुहाडे बाप विचों तुहाडा भाई है सुतीला भाई, उन्हों क्यों नहीं लैके आए, उन्हों भी लैके आना सी। हुण जायो गल्ला मैं दे रहा ऊंट भर करके लद करके दे रहा, हाँ उन्हों जा करके लैके आना। कहंदे ने अला तरौन अन्नी उफिल कईल, तुसी वेख्या नहीं मैं कितना ज्यादा गल्ला देना, दाने कितने ज्यादा देना,
हजरत यूसुफ फरमा दे रहे क्या तुझी वेख्या नहीं मैं कितना ज्यादा गल्ला देन वाला व अना खैरुल मुनज़िलीन और मैं बेहतरीन बहुत बेहतर चंगी मेहमान नवाजी करने वाला मेहमान नवाजी सुने पिछले जो में मेहमान नवाजी वेख के इतना ज्यादा प्रोटोकॉल जुलूस की शक्ल अंदर जो भाई दे दरबार अंदर आए पता नहीं सी ये भाई यूसुफ है उते अजीजे मिसर दे कोल आ रहे ने इतनी ज्यादी इज्जत इतनी ज्यादी अजमत दे करके सारे भाई रो पे रो पे सन्ना अखा चो आंसू जारी ने रोंदे ने ना हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने गल्ला दिता है ऊंट लद करके दिते नारे क्या ओ जड़ा तुहाडा भाई है यानी तुहाडे बाप विचों तुहाडा भाई है ओनू तुसी लै करके आ जे और तुसी वेख ले आए मैं कितना ज्यादा गल्ला लद करके देना ये भी तुसी अपनी अखा नाल वेख ले आए मैं कितना बेहतरीन किस्म दा मेहमान नवाजा कितनी मेहमान नवाजी थोड़ी बेहतर की थी है अल्लाह अकबर अल्लाह नाले भी धमकी जी भी थोड़ी जे दे देती फरमाया फा इल्लम तूनी बिही फला कई लाकुम अगर तुसी उन्होंने ले करके नहीं आओगे और तुहाडे वास्ते कोई गल्ला नहीं कोई दाने नहीं यानी मेरी तरफो दाने ते गल्ले दी उम्मीद ना रखिया जे वला तकराबू और मेरे करीब भी नहीं आना मेरे नेड़ मेरे कोल आन की कोशिश भी ना करया जे कहंदे ने ए अजीज़े मिसर सनु रविदु अन्हु अबा कहंदे ने असी अपने बा हजे कहंदे ने उन्हां दे बाप नू यानी बिन्यामीन दे प्यो नू असी वरगलाण दी कोशिश करांगे पूरा पूरा जतन ला देंगे उन्हां नू मनाण वास्ते और सानू उम्मीद वाई नल फाइली फाइलू और असी ये कर गुजरांगे उन्हें ले करके आवांगे हजरत यूसुफ अलैह सलाम फरमान लगे वो नौजवान जड़े दरबार अंदर गल्ला देने वास्ते जड़े ड्यूटी ते मामूर सन उन्हें जवानों को कहते ने इन्हां दे इन्हां दियां सवारियां लद दियो गल्ले दियां और जनाब अल्लाहु अकबर अल्लाह भर दियो ते इन्हां ने जो पैसा पाई जो पूंजी लै करके आए ने वह भी इन्हां दियां जनाब इन्हां दे माल दे दाणियां दे अंदर ही वापस कर दियो यारिफूना का इज़िन क़लबू इला अहलिहिम और जनाब पहचान गे जो वेखण गे अपने घर जाके अपने लो याल अंदर वेखण गे ते सारे दा सारा पैसा सारा पूंजी सारा माल जेदे बदले दे अंदर असी दाने लैण वास्ते गए सां वो ते सारे दा सारा वापस आ गया है माल अंदर लअल्लहुम यरजिउन शायद वो वापस पलट पैन शायद वो वापस आ जाएं गल्ला लैन भी आन गे नाले माल कहणगे ते माल वापस आ गया भुले के नाल असी तो पूंजी इन्हां पैसों का जो चीज लै करके गए सन जेड़े बदल जेदे बदले दे अंदर गल्ला लै करके आना सी वो वापस जो चला गया है शायद वो पहचान तो बाद वापस देने वास्ते पलट पैन वो देन ही वापस आ जान ते हजरत बिन्यामीन नू ही नाल लेंदे चले आन जी और जनाब फलम्मा रजऊ इला अबीहिम जदो अपने वालद को वापस चले गए कहंदे ने कालू या अबाना मुनिया मिन्नल कई
अबू जी साडे कोलो माल रोक ले आ गया, मुनिया मुनिया मना कर दिता गया, माल साढ़े तो रोक लिया गया। मिन्ना हमसे अल कैल कैल गले नू आखते ने, कहते ने फा आरुसिल मना अखाना नक्तल व इन्ना लहू लहाफिज़ू। कहते ने अब्बा जी साढ़े भाई नू साढ़े नाल भेज, सानू गल्ला बहुत ज्यादा मिलेगा, दाने बड़े ज्यादा मिलेंगे। नाल कहते ने वह इन्ना लहू लहाफिज़ून। ओ गई जुमले बोलते ने जेड़े हजरत यूसुफ अले सलाम दे बारे च बोले सन, असी ओदियां हिफाजत, हालांकि उदों उत्तों होर ते विचों होर, उदों जनाब जुमले जुमले ते सही बोले सन, लेकिन दिलों नहीं प्रोग्राम होर सी। हजरत यूसुफ अलै सलाम नू मार मुकाने दा प्रोग्राम सी, ते नाल कहंदे पए ने कसमां चुक के आखदे ने असीं उहदी हिफाजत जरूर करांगे। जदों बंदे नू कसमां चुकण दी लोड़ पै जावे ते एवें ही कसमां चुकी जांदा, सच्चा होवे तां वी कसमां चुकी जांदा। गल समझा जे, इह हुण इत्थे वी ते कसमां चुक चुक के ताकीद दी बात उसे तरह ही करते ने, हालांकि हुण गल दिलों करते पे ने। हुण हिफाजत जरूर करनगे बिन्यामीन दी, हुण दिलों करते पे ने, लेकिन हजरत याकूब अले सलाम उन्हां दा इतमाद जो उठ गया, इतमाद उठ चुकिया सी केड़ी चीज दे उत्ते, मैं आखर ते जाके निचोड़ कढ़ांगा केड़ी चीज ने बार बार हजरत याकूब अलैहि सलाम ने इस बात ते अमादा कीता सी, जाओ बेटा मेरे यूसुफ नू लब करके लियाओ। यूसुफ यूसुफ कर दिया अपनी अखां दी बिनाई खत्म कर बैठे। केड़ी चीज सी जेड़ी इस बात दे उत्ते अमादा कीते होए, क्यों जो हजरत यूसुफ अलैहि सलाम नू ख्वाब आया सी कि अबू जी चंद ते सूरज, क्यों जी 11 सिता है जी जनाब, अल्लाह अकबर अल्लाह, ये अहद आशरा कौकबा, यानी ये जनाब 11 सितारे, 11 भाई यूसुफ अलैहि सलाम तो अलावा 11 भाई हुए ना, और चंद ते सूरज राई तो हुमली साजिदीन, और मैनू सजदा कर रहे ने। हजरत याकूब अलैहि सलाम अजे वक्त नहीं वेख्या सी कि जो अल्लाह ने यूसुफ नू इतनी इज्जत देनिया सन। हजरत याकूब अलैहि सलाम नू अल्लाह दी जात ते भरोसा ते इतमाद सी, अल्लाह अकबर, कि मेरे बेटे ते वो दिन आणगे जदो ये लोग उहदे सामने सजदा रेज हो जाणगे, उहदे सामने गुलाम बन के पेश होणगे। इस वास्ते उन्हां नू यकीन सी, यकीन 100% सी कि मेरा बेटा मेरा पुत्र यूसुफ जिंदा है। लेकिन पुत्रां दी जुदाई एडी हुंदी है, 100% नबी नू इतमाद होने के बावजूद इतना रोंदे सन, इतना रोए, अखां दी बिनाई खत्म हो गई। अंदाजा लगाओ अंदाज, ते जिन्हां नू मेरे उस्ताद जी खतीबे एशिया व यूरोप है जी, जिन्हां नू ते पता भी नहीं कि वह जिंदा है भी कि नहीं, वापस आएगा भी नहीं, लेकिन वेखो सालां दे साल हो गए, बेटा एजेंसियां लैके चलिया गई। जुर्म कोई नहीं, जुर्म यही सी कि एक तंजीम के खिलाफ मेरे उस्तादा ने मुकाबलाबाजी की, बस उस तंजीम ने, उस तंजीम का हाथ पैंदा सी, उन्होंने कहा चल मौलवी तू भी सुख नाल नहीं जीवेगा जे साडे नाल मुकाबला करना है, चलो फड़ा दिता। तो अज तक कारी साहब उसामा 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 करते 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 हाँ जी कबर चले गए मेरे उस्ताद जी। वेखो बेटा ना मिल सकिया, जदों भी जाना बस सवाए आंसुआ दे, सवाए मेरे उसामे का, बेटा को मेरे उसामे का पता लगे, इलाहाबाद विच ही गल्लां करी जानियां, मेरे उसामे का नाम रो पैना, मेरे उसामे का हत्ता पता कोई लभे मेरा उसामा। कारी अब्दुल हफीज फैसलाबादी उसामा उसामा कर दे, बेटा बेटा कर दे, हैं जी पुत्र पुत्र मेरा किधरों नज़र आ जाए, हैं जी वो गल ही करा दौ। कारी साहब कहते गल ही करा दौ, कम अज कम मैनू पता तो लग जाए ना, जरा मैनू तसली हो जाए।
अल्लाह लेकिन गल भी नहीं कराई उन्होंने पूरे साल कब्रां चले गए। अलगर्ज मेरा अर्ज करने का मकसद यह है कि सैयदना हजरत याकूब अलैहिस्सलाम दे बेटे कहते ने बाबा साढ़े को गला रोक लिया गया, गल्ला बनान दे माहिर ने ना, हालांकि गला तो रोके ही नहीं गया सी, अगों तो आख्या जे बिन्यामीन नाल लैके आ ना हो गए तो गला नहीं मिलेगा। इन्होंने पहले ये बात की थी कि बाबा गला रोक लिया गया मुनियमिनल कईल, हाँ जी दाने रोक ले गए पारसिल भेज साडे नाल साडे भाई नू नक्तल, सानू गल्ला बहुत ज्यादा मिलेगा। नाल कहंदे ने वो इन्ना लहू लहाफिज़ून, पक्की गल असी उहदी हिफाजत करांगे। नाल हजरत याकूब अलैहिस्सलाम फरमाते ने قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل, फरमाया वेख लिया तुहाड़िया हिफाजत बिन्यामीन की हिफाजत भी एवें करोगे जिमें इस तो पहले यूसुफ दियां हिफाजत कीतियां, वेख लिया तुहाड़िया वेख लिया तुहाड़िया हिफाजत बिन्यामीन दे भाई यूसुफ दे बारे दे अंदर उदो भी ते कोई जुमले बोलते सोना इन्ना इन्ना लहू लहाफिज़ून, उदो भी ते आखते सो असी हिफाजत कर जाने हाँ, अगर असी इतने फरा जत्ता हो के अपने वीर की हिफाजत ना कर सकी असी पैसे दे ना होए असी कौड़ियों खोटे हो गए उदो भी ते गल्ला करते सो वेख लिया तुहाड़िया हिफाजत यूसुफ दे बारे अंदर मिन कबल पहले वेख चुकिया। हजरत याकूब अलैहि सलाम कहंदे ने फल्लाहु खैरुन हाफिज़ा, जड़ी खुतबे अंदर मैं ऐत पढ़ी कहने फल्लाहु खैरुन हाफिज़ा, अपनी तदबीरां करके अपनी अकल इस्तेमाल करके दुनिया दे जायज असबाब अपनाने दे बाद आखिया कर, हाँ जी इधर वेखो सवारी ते सवार हुन्ना है सुबहानल्लज़ी सखर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون, इन जाख्या कर अल्लाह ए सवारी जड़ी है ना ये तेरे कब्जे अंदर है, साढ़े कोलो कंट्रोल नहीं, यदा कंट्रोल तेरे कोल है अल्लाह, जे अगर फिर भी ये बावजूद चलद्या चलद्या बंदा हादसे का शिकार हो जाए चला जाए पहले ही कह देंदा अल्लाह अल्लाह तेरे को असी लौट करके आए, वह इन्ना इला रब्बिना लमुनकलिब, हम अल्लाह की तरफ लौट कर जाने वाले हैं सारे ही, अल्लाह अकबर हर एक ने जाना है। जी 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 मेरे प्यारे वीर इधर वेख दिया चला जाना, इसे वास्ते हजरत याकूब अलैहिस्सलाम फरमा देने फल्लाहु खैरुन हाफिज़ा, बेहतरीन हिफाजत मेरे अल्लाह दिया ने, असल हिफाजत करने वाला कौन है, असल मुहाफिज दे मेरा अल्लाह ही है, वहुवा अर्हमुर्रहीम, ओ मेहरबाना दा मेहरबान है जी, वलम्मा फतहू मतअहुम वजदू बिज़ारतहुम रुद्दत इलैहिम, जदों माल खोलिया
सारे दी सारी पूंजी रुपया पैसा वो सारे दा सारा माल दे विचों निकल आया। कहंदे ने सानू लुटा दिता गया है। अपने बाबे नू मुखातब होके कहंदे ने कालू या अबाना फरमाया अम्मा कहंदे ने या बाना बानबगी हाजी बिजाअतुना कहंदे ने बाबा सानू गल्ला मिल गया ऊंट लदे को दाणिया दे मिल गए ए जेड़े पैसे असी दिते सन दाने लैण वास्ते जड़ी पूंजी लै करके गया सा उते वापस साडे माल अंदर आ गई है। बाबा ये साडे वास्ते जायज ही नहीं कि असी उन्हां दा जनाब उन्हां दी पूंजी को रख लईए। रुद्दत इलैना ये सानू लौटा दिता गया वन मीरु अहलाना और जनाब ये गल्ला गल्ला साडा साडे अलो अयाल वास्ते रोक लिया गया है। कहंदे हिफाजत भी करांगे सानू ज्यादा नजदादू हमें ज्यादा मिलेगा कैल गल्ला दाने ज्यादा मिलेंगे बाईर ऊंट लदे खोए एक सानू ऊंट एक ऊंट गल्ले दा वद मिलेगा। बाबा इंज कर भेज साढ़े नाल हजरत बिन्यामीन नू खला ते भेज दे जनाब जालिका कैलुई असीर। बाबा जी ये बड़ा आसान काम एदे तो अलावा सानू गल्ला ज्यादा नहीं मिल सकेगा और ना असी उत्थे जा सकांगे। बच्चे भूखे मरदे पए ने घर अंदर दाणा कोई नहीं दाणे फके तो बगैर इवें जनाब अलजू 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 दियां भूखे मर गए भूखे तड़प गए ये आवाजा सारा दिन सुनने हैं। ते अबू जी असी हिफाजत करन दियां कसमां खा रहे हैं। अबू जी इंज करो साडे भाई नू नाल भेज दियो साडे वास्ते गल्ला ले आना आसान हो जाएगा। हजरत याकूब अलैहि सलाम फरमा देने लन उरसिलहू मअकुम हत्ता तूतूनी मौसिकम मिन अल्लाह कहंदे ने उतनी देर तक मैनू तुहाडे नाल गलण वास्ते तैयार नहीं बिन्यामीन नू भेजण वास्ते तैयार नहीं जितनी देर तक अल्लाह नू विच लिया के की मतलब अल्लाह दी कसम खा के मेरे नाल हाँ जी पक्का वादा ना करो उतनी देर तक मैं नहीं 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 भेजांगा। लता तुननी भी इल्ला मेरे नाल वादा करो यानी अल्लाह नू विच लिया के मेरे नाल वादा करो कि मेरे प्यारे बिन्यामीन नू मेरे कोल वापस पहुंचाओगे मेरे हैंड ओवर करोगे ए वादा करो मेरे नाल। बच्चे सारे दे सारे हुण भुख बड़ा कुछ करवा देंदी है फौरी तौर ते हजरत याकूब अलैहि सलाम कहंदे ने हां हां इल्ला अयुहाद बिकुम एक गल ले अगर सारे दे सारे किधरे गिरफ्तार हो जाओ सारे दे सारे किधरे गुम हो जाओ फिर मैं अल्लाह दे कम्मां च कुछ नहीं कर सकता फिर तुसी कसूरवार नहीं। जे कल्ला बिन्यामीन ओ गुम होया तो तुसी मेरे मुजरम हो गए हाँ जी ओ मेरे तक जरूर पहुंचाओगे उन्हों। अल्लाह अकबर अल्लाह और नाल कहने फलम्मा आतौहु और जदों हजरत याकूब अलैहिस्सलाम दे कोल आए कहने मौसिकहुम पक्का वादा मुवादा करने वास्ते आए कहने قال الله على ما نقول وكيل
सुभान अल्लाह जी जी कहंदे ने हजरत याकूब अलैहि सलाम ने कहा जेड़े असी सारे दे सारे गल्लां करदे पए आ इन्हां गल्लां दा अल्लाह वकील है। अल्लाह वेख रहे सारिया गल्लां अल्लाह हां जी अल्लाह इन्हां दे अंदर मान कुल वकील अल्लाह वकील है। व قال يا بني لا تدخلوا من باب واحد कहंदे ने बेटे ओ पुत्रो एक दरवाजे च सारे ना दाखिल होयो। अल्लाह यारां दे यारां भाई हैं फिर नबी जाए सोहने सुरखे तो चंगे कदा काठा आए तो नज़र भी तो एवें लग जाती है ना। इन नज़र तो बचाओ की एक तरकीब दसी उन्होंने या फिर ये है कि किधरे ऐसी जगह से चले जाओ सारे सारे पकड़े ना जाया जे कोई तो बच जाओगे बिचों। हज़रत याकूब अलैहि सलाम कितनी कितनी प्यारी राय देंदे ने यानी असबाब नू अपनाना तवक्कल दे खिलाफ नहीं असबाब नू अपनाना तवक्कल दे खिलाफ नहीं। अगली बात सुनो जरा तवज्जो नाल ध्यान नाल बात सुननी है। हजरत याकूब अलैहि सलाम कहंदे ने बेटे हो हा सुभान अल्लाह ला तदखुलु मिन बाबिन वाहिद यानी एक दरवाजे चो ना दाखल होयो सोने हो किधर नजर ही ना लग जाए मेरे पुत्रो कल्ले कल्ले दरवाजे चो दाखल होया जे मुतफर्रक दरवाजे चो दाखल होया जे वदखुलु मिन अबवाब मुतफर्रिका यानी मुतफर्रक दरवाजे चो वखरे वखरे दरवाजे चो दाखल होना है। नाल कहंदे ने वमा उगनी अनकुम मिन अल्लाह मिन कहते ने मैं अल्लाह की तरफ आई हुई नू नहीं बचा सकता। जेड़ी अल्लाह की तरफ आ जावे ते अल्लाह की आई नू मैं नहीं टाल सकता मेरे कोले कोई जोर नहीं कोई तरीका नहीं। अल्लाह दी तरफो जड़ी कोई आफत आवे बलावे तकलीफ आवे मिन अल्लाह की मिन शय सूरह यूसुफ दा दावा फिर आ गया जे कहंदे ने इन हुक्म इल्ला हुक्म केदा चलदा सिर्फ अल्लाह दा कहंदे ने उत्थे मेरा कोई जोर नहीं चलना हुक्म केदा चलदा बोल बोल तू भी बोल अपना कीदा बना हुक्म केदा चलदा अल्लाह दा कहंदे ने हुक्म ते अल्लाह दा ही चलदा है ना इस वास्ते अलैही तवक्कलतु कहंदे ने मेरा ये नहीं कह मैं जेड़ी तरकीब मेरे ज़हन चाहिए मैं दसी असबाब नू अपनाना जायज़ है बाकी ये नहीं कि मैं अल्लाह से भरोसा ही नहीं करता। कहंदे ने अल्लाह दी आई होई नू अल्लाह दी तरफो तकलीफ आवे अल्लाह दी तरफो अजमैश आवे ते मैं उन्हूं टाल नहीं सकदा इनिल हुक्म इल्ला लिल्ला अल्लाह दा हुक्म ही चलेगा। नाल कहंदे ने अलैही तवक्कल तू मैं भी ओदे ते ही तवक्कल करना وَعَلَيْهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ ओदे ते ही भरोसा ते तवक्कल तवक्कल करने वाले नु करना चाहिदा है। भरोसा करने वाले नु इतमाद करने वाले नु किदे ते भरोसा करना चाहिदा अलैहि उसी रब पर ओ जेदे ते मैं तवक्कल करना जेदे ते मैं भरोसा करना ओदे ते तवक्कल करने वाले नु तवक्कल करना चाहिदा है। वलम्मा दखलु मिन हैसु अमरहुम अबूहुम बस दाखिल होए ने ना फिर जाके जिवें उन्हां दे अब्बे ने आखिया सी
बाप ने जिमें आखिया सी मुतफर्रक दरवाजा तो दाखिल होया जे हजरत यूसुफ अलैह सलाम कोल गए दाखिल होए और जिस तरीके नाल अल्लाह उस शहर मिस्र दे अंदर जदों दाखिल होए मिस्र दे दरवाजियां चो मुतफर्रक दरवाजियां चो अपने बाप दे कहण दे मुताबिक दाखिल होए नाल ही फरमाया मा काला युगनी अनगुम मिन अल्लाह मिन शय अल्लाह दी तरफो आई उसो टालते नहीं सकते सन इल्ला हाजतन फी नफ्सी याकूब मगर एक ख्याल आया हाँ जी हजरत याकूब अलैह सलाम दे ज़हन अंदर अपना ख्याल जाहिर कर छड़िया अपना ख्याल जाहिर कर छड़िया यानी उस ख्याल नु कज़ा उन्हों पूरिया कीता है बाकी अल्लाह दी आई नु ना याकूब टाल सके ना कोई और सारी मखलूक टाल सके ना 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 ये तो एक जनाब उन्हां दे जी अंदर एक बात आई और जनाब वो बात उन्होंने पूरी कर छड़ी नाल फरमाया वह इन्ना गु लदू इल्म फरमाया हर साहेबे इलम तो वड्डा साहेबे इलम कोई मौजूद है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हर साहेबे इलम तो वड्डा इलम वाला कोई ना कोई मौजूद है وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ लेकिन अक्सर लोगों नू जानते नहीं ने इस बात का पता ही नहीं है वे कोई इलम वाले तो वड्डा इलम वाला हजरत मूसा अलैह सलाम ने आख्या सी मेरे तो वड्डा शायद ही कोई आलम नहीं होएगा मतलब कि मैं अल्लाह का नबी हाँ नबी नू अल्लाह की तरफ इलम अता फरमाया हुंदा है मेरे तो कौन वड्डा इलम वाला हो सकता अल्लाह फरमाया चल चल मूसा मेरे सोने मेरे लाडले ते कलीम पैगंबर सोने मेरे प्यारे कलीम उल्ला चल चल एक उस्ताद रहिंदा है तेरा चलो दे कोलो इलम पढ़ करके आ चलो दस ओदा तालिब इलम जाके ओदा शागिर्द लग जा है ओदा शागिर्द लग शागिर्द बनेगा ते इलम सकेगा हजरत मूसा अलैहि सलाम जज्बाती बंदे सन दो तीन ही सवाल किए तो शागिर्द ना बन सके हर सवाल उन्होंने कहा सी कोई गल मेरे तो पूछनी नहीं जो मैं करा मैं करी जान देन मैं आखिर तो तेन सारा कुछ दा लेकिन हजरत मूसा मूसा अलैहि सलाम किस तरीके नाल सबर कर सकते सन सबर ना किया गया बार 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 टोकते रहे खिजर अलैहि सलाम नू बार बार टोकते रहे खैर वो वक्त आया हजरत खिजर अलैहि सलाम ने कहा तू शागिर्द बन दे काबल तू शागिर्द बन दे काबल नहीं निकल सकता है अल्लाह अकबर ते असी किसी नू कह दईए है जी बार बार टोकन वाले असी कह दईए कि भाई तू निकल है जी वह कहेगा तुसी निकलो मैं वड्डा तुहाडे तो वड्डा मैं खिजर अलैहि सलाम की ने मैं उस तो भी वड्डा आलिम हाँ वह कहेगा तुसी निकलो मैं नहीं जाता कि अल्लाह अकबर अल्लाह वेखो ना है जी अपनी अपनी राय अपना अपना जनाब थौंस ते धांधली अपनी अपनी हर मैदान अंदर जा रही है तो फिर इत्थे बंदा कर भी की सकदा है इत्थे कुछ भी नहीं होना बस इवें इसे वास्ते तनजली का सबब बन रहा है यह मसला पिछे तो पिछे ही जाता रहा है कोई किसे किस्म का जिहड़ा तुसी चाहते हो असी उवें ही कीती जाने फिर इहो जिही खतीब पैदा होणगे जिवें तुसी चाहोगे उवें असी ढलदे चले जावांगे जिवें तुसी राजी होवोगे उवें हुंदे चले जावांगे इहो जे मौलवी जम पै ना हुण जम पै ना ते फिर तुसी उहनां दी हौसला अफजाई करोगे ओ यार हाँ जी अनवर शहजाद हाँ जी अज तू माशाल्लाह नेरे च बैठा किधरों नज़र आ गया अल्लाह अकबर अल्लाह ताला इस दे दी मेहनत भी कबूल करे यार फैसला बाद जदों जी नहीं लगता तो आके जुमा इत्थे लाहौर पढ़न आ जाता अनवर शहजाद मेरा अल्लाह अकबर अल्लाह तो बर कैफ मैं अर्जे करना चाहना सोने फिर इहो जे लोग पैदा होणगे जिन्हां नूं एक ऐत उत्ते वेख के नहीं पढ़नी आनी ओ तुहाडे अलामे होणगे
ते अलामा एहसान की कोई वैल्यू नहीं रहेगी, अलामा इकबाल की कोई वैल्यू नहीं रहेगी, इत्थे पढ़ लिख के रातां जागण वालियां दी मेहनत करने वालियां दी कोई वैल्यू नहीं रहेगी, फिर वह होर बंदे होर होर वह पूरी एक टीम बन जाएगी। अगर अज इहो जे जाहिल पुणे नूं ना रोकोगे तो फिर एक इहो जी टीमां बनदियां चलिया जाणगियां, तुहाडे घरां च आ वड़नगे इहो जे जाहिल। एक ऐत कुरान दी उत्तों वेख के नहीं पढ़ सकणगे, नाज़रा कुरान नहीं पढ़े होणगे, लेकिन वह तुहाडे घर चों नहीं तुहाडे पाकिस्तान अलामा होणगे। कल घर दे अलामा नहीं है जी, अलामा होणगे। तुसीं अलामा कहोगे लोगों वास्ते उलामा बन जाणगे, है उलामा बन जाणगे, बने हुए नहीं, सारा कुछ हुंदा पिया। इस वास्ते खुदा दा ना मन्नो, अपने आप की भी सलाह कर लिया करो, सारी दुनिया की सलाह करने वास्ते ना हर वेले जुड़े रहा करो। इधर वेखना जरा तवज्जो फरमाना, अल्लाह अकबर, अल्लाह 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 अल्लाह। हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे बेटे ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه جدو داخل ہوئے لے گئے نا بنیامین لے گئے ہوں یعنی مختصر بات جدو اپنے بھائی یوسف کول پہنچے नजर अजीजे मिसर है ना मिसर दाबाद अजीजे मिसर को पहुंचे ते जाके जदो गए थे हजरत लिखते ने तफसीरा वाले के जनाब जोड़ी जोड़ी दो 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 करके उन्होंने कहा इधर मेरे को आओ। दो दो ते हो गए दस भाई, पांच जोड़ियां बन गई, बिन्यामीन कल्ले रह गए। हजरत यूसुफ अलैहि सलाम उन्हें ले गए, कल्ला क्यों वीर तेरा भाई यूसुफ जो तेरे नाल जोड़ी बन वास्ते तैयार आ जा। अलहदा ले गए कमरे दे अंदर ले गए, अलग ले गए हजरत बिन्यामीन नू, जाके कहंदे कीने قال لي انا اخوك मैं तेरा भाई हाँ, अखूका मैं तेरा भाई हाँ, जद रुकांगे इवें पढ़िया जाएगा قال اني انا اخوك मैं तेरा भाई हाँ, फला तब तइस बिमा कानू यअमलून। जनाब कहंदे ने बस परेशान ना हो, खबरान दी लोड़ नहीं, जो कुछ करदे फिरदे ने तेरे भाई करदे फिरदे ने। फलम्मा जहाज़हुम बिजहाज़िहिम जअल सिक़ायत फी रहलि अखी। जदों उन्होंने दोबारा गल्ला दे के टोरिया, जिहड़ा साजो समान सी हजरत बिन्यामीन दा उहदे अंदर पड़ो पा रख छड़िया। वह मिण वाला हुंदा, पमैश करन वाला पैमाना है जी, दाने मिण वाला उहनू पड़ोपा कहने आपां, है जी टोपा भी कहने, यानी वह रख दिता। ते जदों निकल गया काफला, हजरत बिन्यामीन भी नाल निकल गया, निकल गया। ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون। الله अजान यानी आवाज देने वाले ने, ऐलान करने वाले ने ऐलान किया, आवाज मारी पिछो अल्लाह अकबर इन्नकुम लसारिकून, ओ चोरो। अल्लाह अकबर, अल्लाह हिल गया। एक बारी सानू चोर आख्या जा रहा है, चोरी ना कदी कीती ना करिए, ना ऐसे राह लंघीए। ओ चोरो ठहर जाओ, यदा मतलब है जेदी कोई चीज़ गुम हो जाए
ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੇ ਚੋਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਦ ਤੱਕ ਵਜ਼ਾਹਤ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਕਿਉਂ ਜੀ? ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਜੀ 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 ਜੀ। ਔਰ ਇਵੇਂ ਜਨਾਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁੜ ਕੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਨਾਬ ਮਾਜ਼ਾ ਤਫਕਿਦੂਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਵਾਬ ਅੰਦਰ ਕੀ ਗੁੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ? ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਪੜੋਪਾ ਗੁੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਔਰ ਜਨਾਬ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਵਲੀ ਮਨ ਜਾ ਬਿਹੀ ਹਿਮਲੁ ਬਈਰ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਉਹ ਪੜੋਪਾ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਕੇ ਲਿਆਏਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਊਂਟ ਦਾਣਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ਾਫੀ ਭਰ ਕੇ ਇਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਇਨਾਮ ਵੀ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕੈਸੀਆਂ ਤਰਕੀਬਾਂ ਸਿਖਾਈਆਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਸ਼ੁਬਾ ਦੀ ਇੱਕ ਵਿਜ਼ਤ ਵੀ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਜੀ ਜੀ। ਨਾਲ ਐਲਾਨ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਉਸ ਕਾਫਲੇ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਕਹਿੰਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਚੋਰੀ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਨੇ ਵਾਸਤੇ ਦੌੜੀ, ਜਿਹੜੇ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਜਨਾਬ ਪੂਰੀ ਇੱਕ ਜਨਾਬ ਪੂਰੀ ਦੀ ਪੂਰੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਪਲਟੂਨ ਦੌੜੀ ਜਨਾਬ, ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਈ ਜੀ ਸੀ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਾਬ ਵੱਡਾ, ਹਾਂਜੀ ਐਸ ਪੀ ਡੀ ਐਸ ਪੀ ਜੋ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਾਲਾ ਹੋਏਗਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਅਲਾ ਜ਼ਰੀਮ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹਾਂ, ਇਸ ਮੈਂ ਗਰੰਟਡ ਹਾਂ, ਯਾਨੀ ਇੱਕ ਊਂਟ ਦਾਣਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਲੇਗਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਬਾਤ 'ਤੇ ਇਨਾਮ ਦੇਣ 'ਤੇ ਗਰੰਟਡ ਹਾਂ, ਲੱਭ ਕੇ ਦਿਓ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ। ਅੱਗੋਂ ਬੋਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਲੂ ਤੱਲਾਹਿ ਲਕਦ ਅਲਿੰਤੁਮ ਮਾ ਜਿਨਾ ਫੀ ਲਿਨੁਫਸਿਦਾ ਫਿਲ ਅਰਦ ਵਮਾ ਕੁੰਨਾ ਸਾਰਿਕੀਨ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਜ਼ਮੀਨ ਅੰਦਰ ਫਸਾਦ ਵਪਾ ਕਰ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਆਹਾ, ਚੋਰੀ ਫਸਾਦ ਦੇ, ਚੋਰੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਚੋਰੀ ਫਸਾਦ ਦੇ, ਅਸੀਂ ਫਸਾਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਚੋਰ ਹਾਂ। ਔਰ ਕਾਫਲੇ ਦੇ ਐਲਾਨ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਤਲਾਸ਼ ਪੜੋਪੇ ਦੀ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਫਮਾ ਜਜ਼ਾ ਗੁਹੂ ਇਨ ਕੁਨ ਤੁਮ ਕਾਜ਼ਿਬੀਨ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਕੀ ਸਜ਼ਾ ਹੈ? ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਜਿਹੜੀ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜਜ਼ਾ ਉਹੂ ਮੈਂ ਉਹ ਜੀ ਦਾ ਫੀ ਰਹਿਲੀਗੀ ਬਹੁਆ ਜਜ਼ਾ ਉਹ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਮਾਲ 'ਚੋਂ ਪੜੋਪਾ ਮਿਲ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਹੋ ਹੀ ਉਹਦੀ ਜਜ਼ਾ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ ਉਹਦੇ ਯਾਨੀ ਉਹੋ ਹੀ ਉਹਦੇ ਬਦਲੇ 'ਚ ਰੋਕ ਲਿਆ ਜਾਏਗਾ, ਉਹੋ ਹੀ ਕੈਦ ਕਰ ਲਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਮਸਲਾ ਤਾਂ ਇੰਝ ਸੀ ਨਾ, ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਪਹਿਲੇ ਉਹਨਾਂ ਭਾਈਆਂ ਦੇ ਜਨਾਬ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮਾਲ ਅਤੇ ਗੱਲਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਲੀ ਕੱਲੀ ਬੋਰੀ ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਮਾਲ ਖਿਲਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਸਾਰਾ ਤਲਾਸ਼ ਕੀਤਾ ਨਾ ਮਿਲਿਆ, ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਨਿਆਮੀਨ ਦੇ ਮਾਲ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਆਇਆ ਪੜੋਪਾ। ਔਰ ਜਨਾਬ ਅੱਲਾ ਨੇ ਨਾਲ ਹੀ ਫਰਮਾਇਆ ਕਜ਼ਾਲਿਕਾ ਕਿਦਨਾਲੀ ਯੂਸੁਫਾ, ਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕਜ਼ਾਲਿਕਾ ਕਿਦਨਾਲੀ ਯੂਸੁਫਾ, ਕਜ਼ਾਲਿਕਾ ਕਿਦਨਾਲੀ ਯੂਸੁਫ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਤਰਕੀਬ ਜਿਹੜੀ ਸਿਖਾਈ ਸੀ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਸਿਖਾਈ ਸੀ ਯੂਸੁਫ ਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਯੂਸੁਫ ਨੂੰ ਕੋਈ ਝੂਠਾ ਨਾ ਕਹਿੰਦਾ ਰਹੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਚਾਲਬਾਜ਼ੀਆਂ ਤਰਕੀਬਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਇੰਝ ਨਾ ਸਮਝਦਾ, ਵਾਹ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਗੱਲ ਲੈ ਲਈ, ਵਾਹ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਸੋਹਣਿਆ ਆਪਣੇ ਸੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸਫਾਈ ਕਿਵੇਂ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ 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 ਜੀ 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 ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਨੇ, ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਆਇਆ ਹੈ ਜਨਾਬ, ਇਹੋ ਹੀ ਇਹਦੀ ਸਜ਼ਾ, ਇਹਨੂੰ ਰੋਕ ਲਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਔਰ ਨਰਪਉ ਦਰਜਾ ਤਿਮਨ ਨਸ਼ਾਉ ਫੌਕ ਕੁੱਲੀ ਦੀਲ ਮਿਨ ਅਲੀਮ, ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਨੇ, ਹਰ ਸਾਹਿਬ ਇਲਮ ਤੋਂ ਬੜਾ ਫਿਰ ਕੋਈ ਇਲਮ ਵਾਲਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਕੋ ਬੋਲੇ ਬੋਲੇ ਫੌਰਨ ਜਦੋਂ ਪੜੋਪਾ ਨਿਕਲ ਆਇਆ, ਹਜ਼ਰਤ ਜਨਾਬ ਪਿਆਰੇ, ਹਾਂਜੀ ਬਿਨਿਆਮੀਨ ਦੇ ਮਾਲ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ 11 ਬਾਈ 10 ਬਾਈ 10 ਦੇ 10 ਬੋਲੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਾਲੂ ਅਸਰੀਕ ਫਕਦ ਸਰਕਾ ਖੁੱਲਹੂ ਮਿਲ ਕਬਲ, ਅਗਰ ਇਹਨੇ ਬਿਨਿਆਮੀਨ ਨੇ ਚੋਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇੱਕ ਭਰਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਯੂਸੁਫ, ਉਹ ਵੀ ਚੋਰ ਹੀ ਸੀ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ। ਉਹ ਕੀ ਸੀ? ਉਹ ਵੀ ਗੱਲ ਇਵੇਂ ਦੀ ਤਰਕੀਬ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫੁੱਫੋ ਨੇ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸੁਫ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੀ ਫੁੱਫੋ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ। ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸੁਫ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਯਾਕੂਬ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੀਲਾ ਕਰਾਂ
ते मेरा भतीजा मेरे को ना जाए क्यों जी, उन्हें कोई चीज उन्होंने जनाब है जी वो लुका दी थे, बाद च उन्हें कहा तो यह लैके चलिया मैं नहीं जान देना है जी। तरकीब जिम्मे अल्लाह ने हजरत यूसुफ ने सिखाई इवें इवें उन्होंने फुफो न तरकीब सिखाई सी, तो उस गल वेखो याद रख्या अल्लाह अकबर अल्लाह तो कहते ने है जी, ये तो कोई नवी गल नहीं गई, अगर चोर है तो यदा भाई यूसुफ ही तो चोर ही सी ना। अस्तग़फिरुल्लाह ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। इतनी गल सुनी पसरका यूसुफ फी नफ्सिही वलम युब्दिहा लहुम, उन्होंने अपने जी अंदर बात नू यूसुफ ने छुपा रखिया जाहिर ना किया, बस इतनी बात दिल दिल अंदर की थी। अंतुम शर्रुम मकाना, बड़े शरारती हो, बड़े शरारती जे हैं। अल्लाह अकबर अल्लाह सुभान अल्लाह वल्लाहु आलम बिमा तसिफून, जो तुसी करदे हो मेरा अर्श वाला खूब जानदा है।